ये बारिश और ठंडी हवा, दिल्ली में आज मौसम कितना सुकून भरा है। पिछले कई दिनों से गर्मी थी, है ना। देखो ये बारिश की बूंदें कैसे सब कुछ धो रही है, मानो जैसे आसमान से अमृत की वर्षा हो रही हो। और ये हरे भरे पौधे कितने खिल उठे हैं। बारिश की बूंदें इन पत्तों पर गिर रही है और पूरी दुनिया जैसे शांत हो गई है।